हे गाइस, गुड मॉर्निंग। आज है संडे और आज मैं व्लॉग शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। और ये है मेरा क्यूटी पाई वाइट नानी, वाइटू बोल रही हूँ। वाइटू भी मेरा एक कैट था जो गुम हो गया कहीं पे, और ये उसका बच्चा है। इसका नाम है नानी। उसको खेलना है और बोल रहा है मुझे छोड़ दो। गुड मॉर्निंग बोलो। गुड मॉर्निंग। आज संडे है और आज डेट है 26 में। आज मैं आप लोगों के साथ में व्लॉग शेयर कर रही हूँ और व्लॉग्स में कुछ ऐसी चीज़ें भी शेयर करूँगी जो आप लोगों के काम आए। और आज मैं बनाने वाली हूँ दही वड़े, तो उसकी रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। मेरे बेटे को बहुत ज़्यादा पसंद है दही वड़े। और मेरे फेस के ऊपर स्वेलिंग आप देख रहे होंगे ना, ज़बरदस्त स्वेलिंग है। अब ये थायराइड पेशेंट रहते हैं, उनको ऐसा ही रहता है। अब जैसे जैसे काम करूँगी और घूमूंगी फिरूँगी तो धीरे धीरे पूरी स्वेलिंग कम हो जाएगी, बट मॉर्निंग के टाइम पे उठते हैं तब ऐसी स्वेलिंग रहती है। यहाँ पे बन रही है एक तरफ मेरी चाय, और यहाँ पे जो रात की रोटी बची हुई थी, आज नाश्ते में मैं वही खाऊंगी। ज़्यादा करके मैं रात की रोटी खाती हूँ क्योंकि वो हेल्थ के लिए अच्छी रहती है। थोड़ा सा हल्का गरम क्रिस्पी क्रिस्पी कर लेंगे ना तो बड़ा मज़ा आता है खाने में मॉर्निंग में। मेरा नाश्ता हो गया है रेडी। ये है 2 रोटी, चाय और हाफ फ्राई। आ जाओ फ्रेंड्स, चाय पी लो। आज संडे है तो हेयर ऑयलिंग का डे है, तो यहाँ पे मैं कोकोनट ऑयल से अपने बालों में मसाज करूँगी। ये स्पेशल कैप्सूल्स आती है बालों के लिए, बालों की ग्रोथ के लिए, बालों को अच्छे से विटामिन्स वगैरह मिल जाए। ये हेयर के लिए स्पेशल कैप्सूल्स आती है, तो उसका जो है मैं वो जेल निकाल लूँगी और इसके अंदर ऐड कर लूँगी। और इस ऑयल से अब मैं करूँगी अपने बालों की मसाज। आपको किसी से मिलवाना था तो मिलिए इनसे। ये है मेरे हस्बैंड और इनको जाके 8 साल हो चुके हैं। 8 साल पहले ये हमें छोड़ के चले गए थे। हमने लव मैरिज की थी और दोनों की कास्ट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस था, फिर भी हमने शादी की थी। घर वालों ने ही करवा के दी थी। कुछ ज़्यादा शादी में इतनी परेशानी नहीं हुई थी मेरे घर वालों की साइड से, बट जो उनके घर वाले थे उन लोगों की साइड से थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हुई थी, बट उसके बाद सब ठीक था। लाइफ में बहुत स्ट्रगल किया हम दोनों ने, बहुत ज़्यादा बहुत दुख देखे दोनों ने साथ में, और धीरे धीरे करके सब सही हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि हाँ अब सब सही हो रहा है। एक बेटा भी हो गया था, फिर खुद का घर भी ले लिया था, सब खुश थे, सब कुछ अच्छा चल रहा था। और पता नहीं क्या हुआ, 2011 में उनकी डेथ हो गई और वो हमें छोड़ के चले गए।
बस दुख होता है इस चीज़ से कि जो उनके जो सपने थे वो पूरे नहीं कर पाए वो। अब मैं कोशिश कर रही हूँ उसको पूरा करने की। उनके जाने के बाद मेरी ज़िंदगी का बस एक ही मकसद बच गया था और उसी से शायद मैं अपनी लाइफ में चल पा रही हूँ, वरना मुश्किल हो जाता मेरे लिए बहुत ज़्यादा, क्योंकि हम दोनों को इतना ज़्यादा आदत थी। इनफैक्ट आज भी 8 साल बाद भी अगर आप बिलीव नहीं करोगे, अभी भी मेरे मुंह से उनका नाम निकल जाता है। स्टार्टिंग के 2 साल तो बहुत मुश्किल से कटे थे मेरे, बट अब मुझे आदत हो गई उनके बगैर जीने की। कहता है ना कि वक्त सब सिखा देता है, वक्त हर ज़ख्म का मरहम है, वो हर एक ज़ख्म को ठीक कर देता है। उनकी कमी तो हमेशा ही है, बट आदत हो गई मुझे उनके बगैर अब जीने की। बहुत अच्छी स्टोरी है हमारी और बहुत ही इमोशनल स्टोरी है। कभी आप लोगों को बताऊंगी किसी दिन। यहीं तक का उनका सफ़र था। पता है वो हमेशा एक बात बोलते थे, मुझे बूढ़ा नहीं होना। सबके जितने भी दोस्त रहते थे, कभी इस टॉपिक पे बात तो हो जाती थी उनके दोस्तों के सामने, मेरे सामने, बुढ़ापे की कोई भी टॉपिक अगर उड़ जाता था तो हमेशा बोलते थे यार मुझे बूढ़ा नहीं होना है। और देखो वो सही में बूढ़े नहीं हुए और अपनी जवानी में ही चले गए। उन्होंने अपनी लाइफ में बहुत स्ट्रगल देखा। बस इसी चीज़ का अफसोस है कि जो उनके सपने थे वो पूरे नहीं हो पाए। और हम दोनों ने साथ में बहुत स्ट्रगल किया। वो उस स्ट्रगल से आज़ाद हो गए और शांति की जो नींद बोलते हैं उसमें चले गए, सो गए। और वो स्ट्रगल आज भी मैं कर रही हूँ। पता नहीं कितना लंबा सफ़र है इस स्ट्रगल का, आई डोंट नो। मगर वो मुझे अकेला छोड़ के चले गए। मैंने उनके लिए अपना घर छोड़ा, अपना धर्म छोड़ा, सब कुछ छोड़ा और फाइनली उन्होंने मुझे धोखा दे दिया। वो मुझे छोड़ के चले गए। बट ज़िंदगी किसी की भी नहीं रुकती, चलते रहना है, चलते रहना है और चलते रहना है। मुझे भी चलना है तो चलिए फिर चलते हैं। मैंने अपने बालों में हेयर ऑयलिंग कर ली है और अब मैं जा रही हूँ किचन में। और दही वड़े, हम लोग में दही वड़े बोलते हैं, कहीं कोई लोग दही बल्ले भी बोलते हैं। तो दही वड़े बनाने जा रही हूँ मैं। और मेरे हस्बैंड को दही वड़े बहुत पसंद है। वो कोई भी गांव से आता था, उनके दोस्त या कोई भी, वो हमेशा बोलते थे मेरी वाइफ दही वड़े बहुत अच्छे बनाती है, उसके साथ हाथ का खा के ज़रूर जाना। और सबको खिलाते थे वो दही वड़े। तो आज ऐसे ही दही वड़े बना रही थी तो उनकी याद आ गई और मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ में भी ये चीज़ शेयर करती हूँ। तो चलिए फिर, लाइफ है, चलते रहना है और चलते ही रहना है। ये मैंने मूंग की दाल और उड़द की दाल को रात भर के लिए भिगो के छोड़ दिया था और अभी मैंने मॉर्निंग में इसे उठ के और अलग अलग दोनों को पीस के फिर मिक्स किया है। और अब दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें कुछ भी नहीं डालना, ना नमक ना कुछ भी नहीं, नमक भी नहीं डालना है। इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फिर एक साइड पे मैंने ऑयल गरम करने रखा है। इस बैटर को है ना हमें छोड़ना नहीं होता। जैसे ही हमने इसे पीसा, मिक्स किया, उसके बाद तुरंत फटाफट हमें इसे फ्राई करना चालू करना है। देखिए ऑयल मैंने गरम कर लिया है, अच्छे से ऑयल गरम कर हो गया है। अब जो बैटर हमने रेडी किया था इसमें से ऐसे थोड़ा थोड़ा हमें, ना ज़्यादा बड़े बॉल्स ना छोटे, ऐसे बड़े अंदर डालते जाना है। ज़्यादा
हाई फ्लेम पे हमें इसे फ्राई नहीं करना है, वरना ये ऊपर से पक जाएंगे और अंदर से जो है वो कच्चे रह जाएंगे। मैंने ज़्यादा ऑयल ले लिया है ताकि फटाफट से बन जाए। ये हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इसे हमें निकालना है। अच्छे से पूरा तेल जो है वो निकल जाए और उसके बाद हमें इसको इस तरीके से पानी में डाल देना है। ऐसे पानी में हमें 15-20 मिनट के लिए भिगो के रखना है ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और इनकी जो साइज़ है वो भी बड़ी हो जाए, फूल जाएंगे ये। अभी फ़िलहाल ये इस साइज़ के है। यहाँ पे मैंने सेकंड जो लॉट है वो डाल दिया है। मैं ज़्यादा ही बना लेती हूँ दही बड़े, जब भी बनाती हूँ, क्योंकि सभी को बहुत पसंद आते हैं और फ्रीज़ में रख लेते हैं तो ठंडा ठंडा खाने में भी मज़ा आता है। तो दही बड़े के लिए यहाँ पे मैंने जो दही है उसको मीठा कर लिया है शक्कर डाल के। अच्छा एकदम गाढ़ा दही है, देखिए। और उसके बाद ये है गुड़ और इमली की जो चटनी है, गुड़ और इमली की चटनी। और ये जो बड़े हैं इसे मैंने पानी में से अच्छे से दबा दबा के और निकाल लिया है। जो दही बड़े का जो प्रिपरेशन रहता है वो ही मेन रहता है, उसका जो सर्विंग की जो प्लेट रहती है वही मेन रहती है। तो अभी इसमें मैंने दही बड़े डाले हैं इस तरीके से सजा के, और अब इस पे हम डालेंगे दही, सॉरी, बहुत टेस्टी बनते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, मज़ा ही आ जाता है। ये दही डाल लिया है, अब इसके ऊपर डालेंगे गुड़ और इमली की जो चटनी है वो। और उसके बाद अब इस पे हम डालेंगे नमक, थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल करेंगे और लाल मिर्च पाउडर, और ये है भुना हुआ जीरा। ये देखिए हमारी जो दही बड़े की प्लेट है वो हो चुकी है रेडी। नहा धो के एकदम हो गई हूँ मैं फ्रेश। मैंने अपने जो हेयर है वो भी वॉश कर लिए हैं और बहुत अच्छा लग रहा है। गर्मी बहुत ज़्यादा है, 3-4 दिन से तो इतनी गर्मी थी, बट आज थोड़ी मुझे फिर भी रोज़ से कम लग रही है। आज इतना नहीं परेशान हुए, लेकिन 3-4 दिन से, और इतना घर में बैठ तो सकते नहीं है, बाहर तो जाना ही है, काम तो करना ही है। पसीना निकल निकल के जो मुझे 3-4 दिन से वीकनेस हो रही थी, बहुत ज़्यादा वीकनेस हो रही थी, बार बार ग्लूकोज का पानी जो है वो पीना पड़ रहा था, तब जाके थोड़ा अच्छा लग रहा था, और आज थोड़ा ठीक लग रहा है। तो मैं लेके बैठ गई हूँ अपने यहाँ पे दही बड़े की प्लेट। छोटी सी प्लेट है मेरी, मैं ज़्यादा इमली वाली चीज़ें नहीं ज़्यादा खा पाती हूँ,
क्योंकि अगर ज़्यादा खाती हूँ तो इमली से मुझे बॉडी में स्वेलिंग हो जाती है, थोड़ी ईचिंग होनी चालू हो जाती है। किसी किसी को है ना इमली सूट नहीं होती है, वैसा ही मुझे भी है, इमली सूट नहीं होती है। आप भी खा लो। बहुत टेस्टी, बहुत टेस्टी। गर्मी के सीज़न में दही बड़े पेट को ठंडक देता है और इतना अच्छा लगता है ना खाने के लिए, बहुत टेस्टी बनते हैं। जो तरीका मैंने बताया आप ज़रूर वैसे बनाइए, अपने घर वालों को बना के खिलाइए, मज़ा आ जाएगा उनको, सीरियसली। संडे के दिन जो भी मेरा एक्स्ट्रा का जो काम रहता है मैं वो संडे के दिन ही कंप्लीट कर लेती हूँ। जैसे कि कोई मुझे सामान लाना है, घर का राशन भरवाना है, मार्केट जाना है, भाजी लानी है, वो इवनिंग में मैं सब कुछ कर लेती हूँ, ताकि जो मुझे वीकडेज रहते हैं, जब मेरा जो काम रहता है उस टाइम पे मुझे ये सब चीज़ों की टेंशन ना रहे, घर में सारी चीज़ें रहे। तो संडे के शाम को मैं ये सारी चीज़ें कंप्लीट कर लेती हूँ, फ्रेश हो जाती हूँ। संडे को अच्छा लगता है, एक दिन रेस्ट भी होना चाहिए। सैटरडे तक हम जी लगा के काम कर लेते हैं। संडे को मेरा जो है जिम की भी छुट्टी रहती है। जिम भी मैं इवनिंग में जाती हूँ, मॉर्निंग में नहीं जमता है, क्योंकि मैं खाना वगैरह मॉर्निंग में उठ के बना के फिर घर से निकल जाती हूँ। तो दोपहर को फिर खाना खाने के लिए आती हूँ और उसके बाद मैं जो है वो फिर से खाना खा के काम पे चली जाती हूँ। फिर इवनिंग में शॉप पे फिर से जाती हूँ फैक्ट्री में, और उसके बाद मैं वहीं से डायरेक्ट जिम चली जाती हूँ। जिम जाके और घर पे आते आते मुझे 9 साढ़े 9 हो जाते हैं। और फिर उसके बाद मैं खाना खाना और जो भी घर के काम वगैरह रहते हैं, बर्तन धोना और थोड़ा सा किचन वगैरह क्लीन करना, और उसके बाद फिर मैं सो जाती हूँ। ये ही डेली की रूटीन रहती है, उसमें कोई चेंजेस नहीं आते हैं। बस अगर जाना भी कहीं रहता है तो सिर्फ बिज़नेस की काम की वजह से जाना रहता है, और कुछ भी नहीं, कहीं पर भी नहीं। बस एक संडे का दिन ऐसा रहता है जिसमें थोड़ा सा रेस्ट मिल जाता है, बाकी के दिन तो सब एक जैसे रूटीन। तो यहीं पे आज का जो व्लॉग है वो एंड कर रही हूँ। आई होप आप लोगों को मेरा व्लॉग जो है वो पसंद आया होगा। और कोई यूट्यूबर्स बहुत ही अच्छे व्लॉग्स बनाते हैं, मुझे इतना अच्छा व्लॉग बनाना नहीं आता है, बस ट्राई कर रही हूँ, सीख रही हूँ व्लॉग्स बनाना। यूट्यूब पे वीडियोस डालना मुझे अच्छा लगता है, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं। ज़्यादा तो मेरे वीडियोस अभी नहीं चल रहे हैं, थोड़े बहुत ही लोग मेरे वीडियोस जो है वो देख रहे हैं, बट कोई बात नहीं, धीरे धीरे हो जाएगा, सब्सक्राइबर्स बढ़ जाएंगे और मेरे जो वीडियोस हैं वो भी लोग देखेंगे। सो अगर मेरा जो वीडियो है, मेरा जो ब्लॉग है आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इस चैनल पर ज़्यादा करके हेयर से रिलेटेड, स्किन से रिलेटेड जो होम रेमेडीज़ हैं वो लेकर आती हूँ, और जो मार्केट में नए नए प्रोडक्ट्स आते हैं उसके रिव्यू करती हूँ। व्लॉग्स मैं बहुत कम बनाती हूँ क्योंकि मुझे इतना टाइम नहीं मिलता है। सो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अभी तक सब्सक्राइब करें, और फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।